नमस्कार। जय श्री कृष्ण। आज हम बात करते हैं कब्ज की। वैसे हमने पहले क्लास में भी बताया हुआ है, लेकिन आज हम स्पेशली कब्ज की बात करें कि अल्फाबेटिकली हम चल रहे हैं। तो आज कब्ज के लिए हम क्या करें कि कब्ज रहता है, और कब्ज यदि आपका हो गया तो बहुत सारी समस्याएं आ जाती है। आपकी पाइल्स की समस्या हो जाती है, पेट से रिलेटेड सारी तकलीफें आपकी बढ़ जाएगी, ठीक है ना। तो कब्ज को ठीक करना बहुत ही जरूरी है। तो इसके लिए हम क्या करें, तो इसके लिए हम करते हैं सूर्य मुद्रा। ये इसको अग्नि मुद्रा भी बोलते हैं, ठीक है ना। ये पृथ्वी को अंगूठे के नीचे लगा देंगे, ये सूर्य मुद्रा, और ये शंख मुद्रा, शंख मुद्रा, ठीक है। या ये सहज शंख मुद्रा कर लेंगे, ये ऐसे, या अपान मुद्रा। काफी सारी मुद्राएं हैं, लेकिन करने वाला चाहिए। लेकिन इसको 5 मिनट से 15 मिनट तक करना है, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा सब कुछ। कब्ज कभी भी आपको हो नहीं सकता। और थोड़ा सा डाइट पे जरूर ध्यान दें कि फाइबर रिलेटेड चीजें जरूर खाएं, जिससे आपका कब्ज दूर होगा। तो इसको कीजिए 5 मिनट से 15 मिनट। सूर्य मुद्रा, लिंग मुद्रा, शंख मुद्रा, सहज शंख मुद्रा, अपान मुद्रा, ये सब कुछ कर सकते हैं। किसी एक को आप चुन लीजिए और उसको कीजिए, और इससे आप अपने आप को राहत लें। नमस्कार। जय श्री कृष्ण।